आओ दीदी, तो आज नूडल्स लाई है, पर हम दोनों मिर्ची वाले नूडल्स के लिए लड़ने लग गए। इसलिए दीदी ने दोनों प्लेटों को वापस ले लिया और दोनों प्लेटों को बड़े कटोरे से ढक दिया और दोनों को अदल बदल करके हमको वापस दे दिया। तो दोस्तों, अब देखते हैं अच्छी वाली प्लेट किसको मिलती है। लेकिन जब तक आप लोग पैसों और माँ में से किसे पसंद करते हो, माँ को पसंद करने वाले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और कमेंट बॉक्स में दिल से आई लव यू मॉम भेज देना। अरे वाह, इस मोटे भाई को तो कुछ भी नहीं मिला, इसलिए उसने मेरी वाली प्लेट कोस ली। पर उसके बाद जैसे ही मैंने भाई की प्लेट को देखा तो मेरे तो बल्ले बल्ले हो गए, क्योंकि उस प्लेट के कटोरे में मस्त हॉट डॉग चिपक रहे हैं और भाई सिर्फ मिर्ची ही मिर्ची मिली। बड़े आए